بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما احباب زیوکار الحمدللہ اللہ پاک نے رمضان المبارک دا چوتھا خطبہ جمعۃ المبارک سانو ساڈیاں زندگیاں اندر ادا کیتا ہے میں درد دل نال دعا کرنا اللہ مسافر دی دعا رد نہیں کردا اللہ پاک اس جمعے دی برکت دے نال جتنے مسلمان بیمار نے اللہ سب نو صحت عطا فرمائے اور جتنے مسلمان پریشان نے اللہ سب دیاں سب پریشانیاں دور فرمائے سارا ہفتہ ہی ساتھی دعاواں واسطے کہندے رہندے نے آمین چ شامل ہوندے رہیا کرو اللہ پاک سب دیاں سب پریشانیاں دور فرمائے پیارے بھائیو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی زندگی دا ایک ہی مقصد سی کہ اللہ دے نبی علیہ السلام نے اللہ دے بندیاں نو پھڑ پھڑ کے اللہ دی جنت وال ٹوریا ہے کہ میرے امتی اور اللہ دے بندے زیادہ تو زیادہ اور جلدی تو جلدی اللہ پاک دی جنت وال چلے جان اللہ پاک دے جنت دا داخلہ حاصل کر لیں یعنی ہر نیکی نبی علیہ السلام نماز دا کہندے نال کہندے جنت ملے گی روزے دا کہندے نال کہندے جنت ملے گی قرآن دا کہندے نال فرماندے جنت ملے گی صدقے دا فرماندے نال فرماندے جنت ملے گی یعنی ہر ہر عمل نبی پاک علیہ السلام صحابہ دے دل دے اندر اے کٹ کٹ کے بھر دیتا سی نبی علیہ السلام نے کہ جنت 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 لینی بس کسے طرح نہ اللہ پاک دی جنت مل جائے نبی علیہ السلام نے فرمایا نا اتقوا النار ولو بشق تمر اوئے جہنم چو بچ جاؤ جہنم تو بچ جاؤ پاویں تانوں ایک کھجور دا ٹکڑا دے کے بھی بچنا پئے تے تاں وی بچ جاؤ یعنی جہنم تو بچن تو مراد یہی ہے نا کہ جنت چلے جاؤ یعنی چھوٹی تو چھوٹی نیکی نوں وی چھوٹا نہیں سمجھنا کئی ساتھی نا چھوٹیاں چھوٹیاں نیکیاں ضائع کر لیندے نے آندے رہے نکی جی نیکی دا کی بننا ہے میں وڈی نیکی کراں گا اوئے اللہ دیو نیک بندے ہو اوئے روزے دارو اوئے وڈیاں نیکیاں بھی کرو لیکن وڈیاں نیکیاں دے نال نال نکیاں نکیاں نیکیاں بھی کرو کیوں نکیاں نیکیاں نیکیاں جے تسی اخلاص نہ کیتیاں تے سونے جذبات نال کیتیاں نا تے رب نے نکی جی نیکی دا بھی بڑا ریٹ لا دینا جے رب نے او دا بھی بڑا مل پا دینا جے
अल्लाह दे हाँ उहदी बड़ी वैल्यू जे ते निकी जी नेकी नूं निका नहीं समझना बल्कि जिहड़ी करन विच छोटी होए वेखण विच छोटी होए कद उहदा छोटा होए साइज उहदा छोटा होए मिल के बोलो कोई भी नेकी छोटी होंदी हौली हौली बोलो ते सारी बोलो गल जल्दी नबेड़ लेनी है कोई भी नेकी छोटी होंदी नहीं हर नेकी अल्लाह दे हाँ बड़ी शान वाली है ते बड़े मकाम वाली है। लो माशाल्लाह पूरे कुराने पाक दा मुताला करके ते नबी पाक अली इस्लाम दी तमाम अहादीस दा खुलासा कढ के अज मैं तुहाडी खिदमत दे अंदर पेश होया। मैं नबी अली सलातु सलाम दी अहादीस पढ़ पढ़ के ए तकरीबन 9 दे करीब अजकार ने 9 दे करीब दुआवां ने कि जिन्हां दे बारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जेड़ा बंदा ए दुआवां ते जिक्र पढ़दा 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 इस दुनिया तो टुर गया ना अल्लाह पाक ऐसे बंदे नूं बगैर हिसाब दे जन्नत दा दाखला अता फरमा दे। लो माशाल्लाह हर जिक्र दी बड़ी ताकत है ओए हर पढ़ाई दी बड़ी पावर है हर माशाल्लाह जिक्र दी बड़ी ताकत और पावर है लेकिन आ जिहड़े नेक अमल ने ना 9 मैं तुहाडे खिदमत जिहड़े पेश करने ने नबी इस्लाम ने स्पेशल इन्हां दे बारे फरमाया ओए आ पढ़ो जन्नत मिलेगी आ पढ़ो जन्नत मिलेगी आ पढ़ो जन्नत दे आला VIP बाला खाने लभणगे VIP मेहमान खानियां च अल्लाह सोहणा तुहाडी मेहमान नवाजी करेगा। आओ मैं एक तरतीब दे नाल बयान करना चाहना जरा मुँह मिठा कर लईए इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ते कुरान आया रब्बुल आलमीन फरमांदे ने वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़ाकिरात अअद्दल्लाहु लहुम मग़फिरा व अजरन अज़ीमा। नेक अमलों के अंदर आगे बढ़ना है और नेकियां के अंदर एक दूसरे नालों सबकत हासिल करनी है। आओ लोगों मैं पहला वजीफा बयान करना चाहना अल्लाह पाक ने तुहानू अच्छा अकीदा अता किया है अल्लाह पाक ने तुहाडे दिलों च सुन्नत की खैरत पैदा की है हराम तो बचदियां रहना है ते नमाज नहीं छड़नी ते नाल नाल ए वजीफे पढ़ने ने अल्लाह पाक जनता दे बूहे खोलदा जे अल्लाह पाक जनता अता करदा जे पहला अमल नबी पाक अली इस्लाम ने फरमाया मन करा आयतल कुर्सी फी दुबुरी कुल सलात मकतूबा लम यमनाहु मिन दुखुलिल जन्नते इल्लल मौत। नबी पाक फरमाते ने फैसलाबादियों किन्ना सोहना नबी पाक ने पैकेज दसिया है और जन्नत जान दा पैकेज जे और कोई नैट दा पैकेज लाउंदा फिरदा है कोई कालां दा पैकेज लाउंदा फिरदा है साढ़े नबी पाक ने फरमाया ओ जन्नत जान दे पैकेज लाउणा। पहला नबी पाक ने जिक्र बयान फरमाया पहली पढ़ाई नबी पाक ने बयान फरमाई है आप अली इस्लाम फरमाते ने जेड़ा फजर तो बाद जोर तो बाद असर तो बाद मगरब तो बाद इशा दी नमाज पढ़ के जमात दे नाल नमाज पढ़ के या वैसे नमाज पढ़ के अपनी जगह पर बैठा रहिंदा ते बैठियां बैठियां आयतुल कुर्सी पढ़दा ए मिलके बोलो की पढ़दा है सारे नहीं बोलते की पढ़दा है आयतुल कुर्सी पढ़दा है अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम। नमाज पढ़ के फटाफट भजन दी नहीं करदा नमाज पढ़ के जुत्ती पा के दौड़न दी नहीं करदा बल्कि बड़ी रीझ दे नाल बैठा रहिंदा है बड़े सवाद दे नाल बड़े आराम दे नाल बड़े मज़े लै लैके ते बड़ियां लज़तां लै लैके आयतुल कुर्सी पढ़दा है। साढ़े नबी पाक ने फरमाया ए मरदियां ही एदे दरमियान ते जन्नत दे दरमियान सिर्फ मौत हायल होएगी जिवें नू मौत आएगी अल्लाह पाक मेरे उम्मती नू डायरेक्ट जन्नत दा दाखला अता फरमा देंगे।
मेरे प्यारे भाइयो, ऐ बड़ा वड्डा खजाना जे, ऐ थोड़ा थोड़ा करके ना आयतुल कुर्सी का तर्जमा याद करो, थोड़ा थोड़ा करके आयतुल कुर्सी दे मानी ते गौर करो। ऐते अंदर अल्लाह पाक ने अपना तारुफ कराया, ऐते अंदर अल्लाह पाक ने अपनियां ताकतां बयान कीतियां ने, ऐते अंदर अल्लाह पाक ने अपनियां पावरां बयान कीतियां ने, ऐते अंदर अल्लाह पाक ने अपनियां कुदरतां बयान कीतियां ने। जिहड़ा बंदा शौक दे नाल आयतुल कुर्सी पढ़दा है, हर नमाज तो बाद पढ़दा है, या चलदियां फिरदियां पढ़दा रहिंदा है, ये घरों निकलिया तो आयतुल कुर्सी पढ़ लईए, ये फैक्ट्री चो निकलिया तो आयतुल कुर्सी पढ़ लईए, ये दफ्तर चो निकलिया तो आयतुल कुर्सी पढ़ लईए, ये दुकान तो निकलिया तो आयतुल कुर्सी पढ़ लईए। आयतुल कुर्सी दी जबान का विरद बन गया है, आयतुल कुर्सी दी जबान की पढ़ाई बन गई है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते ने, अल्लाह दुनिया अंदर भी रहमतां दे बूहे खोलेगा, अल्लाह बरकतां दे बूहे खोलेगा, अल्लाह आफियत ते शिफा दे बरकत दे बूहे खोलेगा, ते कल कयामत वाले दिन अल्लाह बगैर हिसाब ते जनता अता करेगा। आओ लोगो, आयतुल कुर्सी हर नमाज तो बाद पढ़नी। लो दुआ करिए, हाँ माशाल्लाह रोजेदार बैठे हो, अल्लाह दे घर बावजू बैठे हो, ते नबी पाक ने फरमाया रोजेदार की दुआ रब रद्द नहीं करता, ते मैं भी बंदा मुसाफर हाँ, मुसाफर की दुआ भी रब रद्द नहीं करता। दुआ करो अल्लाह हर नमाज के नाल आयतुल कुर्सी पढ़ के जनता लैन की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है, वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़ाकिरात। आओ लोगो, पहला अमल मैं बयान कर चुकिया, पहली पढ़ाई मैं बयान कर चुकिया, अपनी बीवी दे कोलों आयतुल कुर्सी दा तर्जमा सुनिया कर, अपनी बेटी दे कोलों आयतुल कुर्सी दा तर्जमा सुनिया कर, अपने पुत्र दे कोलों आयतुल कुर्सी दा तर्जमा सुनिया कर। आओ लोगो, मैं दूसरी पढ़ाई बयान करनी चाहना, जिंदे जरिए अल्लाह पाक जनता अता करता है, जिदे जरिए अल्लाह पाक ने जनता दे ऐलान कर देते हैं, जिदे जरिए अल्लाह पाक ने जनता दे सर्टिफिकेट दे देने ने। नबी पाक दा फरमान सुनन निसाई दे अंदर मौजूद है, आप अली सलाम फरमाते ने, सूरतुन फिल कुरान, कुरान दे अंदर एक ऐसी सूरत है, लहू सला सीना औ सला सूना आया। नबी पाक फरमाते ने, ओदियां 30 आयतां ने, मिल के बोलो कि आयतां ने, सारे बोलो कि आयतां ने, 30 आयतां ने। नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया, उस कुराने पाक दी सूरत दियां 30 आयतां ने, जेड़ा बंदा सौन तो पहलों पढ़ लैंदा है, या 24 घंटियां च एक बार पढ़ लैंदा है, नबी पाक फरमांदे ने, इधरों अखां बंद होणगियां, उधरों अल्लाह पाक जनता दा दाखला अता फरमा देणगे। सुभान सियाबा कहते हैं अल्लाह के नबी जी, ए 30 ऐतां वाली सूरत केड़ी है? नबी पाक अली सलाम ने फरमाया, एदा नाम सूरत उल मुल्क है, 29 पारे की पहली सूरत है, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला वहुवल अज़ीज़ ज़ुल्गफ़ूर। जेड़ा बंदा 24 घंटियां, चलो मैं कैद नहीं लाता कि सौन वेले पढ़नी है, जदों मौका मिले 24 घंटियां के अंदर एक दफ़ा सूरतुल मुल्क पढ़ लेंदा है। अगर तुसी सौन तो पहलों पढ़ लोगे तो ये फायदे बढ़ जाएंगे। नबी पाक फरमाते ने, खास समा नबी पाक फरमाते ने, कल कियामत वाले दिन बंदे दे बारे अल्लाह दे नाल झगड़ा करेगी, कहेगी मालका सोनिया मैनू बड़ी रीझ दे नाल पढ़दा रहा है, मैनू बड़े शौक दे नाल पढ़दा रहा है, मैनू बड़िया मुहब्बतां दे नाल पढ़दा रहा है, टाइम कढ़ के मैनू पढ़दा रहा है, बड़ी रीझ दे नाल रुक रुक के मैनू पढ़दा रहा है। अल्लाह पाक दे नाल झगड़ा करेगी कि अल्लाह सोनिया इनू जरूर जन्नत दे दे, ते अल्लाह पाक दी सिफारिश कबूल करनगे, ते जेड़ा जेड़ा सूरतुल मुल्क पढ़दा होएगा, अल्लाह कल कियामत वाले दिन उन्होंने अपनिया जनता च शान अता करनगे। सुभान
और मेरे प्यारे भाइयो अपनिया बेटिया नू सूरतुल मुलक याद करवाओ, और अपने पुत्रा नू सूरतुल मुलक याद करवाओ, और अपनी बीवी नू सूरतुल मुलक याद करवाओ, और अपने शोहर नू सूरतुल मुलक याद कराओ। अपनी बीवी नू कहना है, बेगम तू सूरतुल मुलक याद करके मैनू सुना, मैं तेनू नवा सूट गिफ्ट करांगा। मेरा बेटा सूरतुल मुलक याद करके मैनू सुना, मैं तेनू ए गिफ्ट दियांगा। ओए अल्लाह दे बंदो आ जाओ, कुरान ते नाल जुड़ जाओ, आयतुल कुर्सी दे नाल जुड़ जाओ, सूरतुल मुल्क दे नाल जुड़ जाओ। नबी सच्ची सुची सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जेड़ा हर नमाज तो बाद आयतुल कुर्सी पढ़दा है, और जेड़ा सौन तो पहले या 24 घंटिया के अंदर एक मरतबा सूरतुल मुल्क की तिलावत करदा है, और मदीनियों ते मक्कियों आवाज आई जे, नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमांदे ने रब जनता अता करेगा ते अल्लाह शान ते मकाम अता करेगा। लो मैं दुआ कर लगा, आमीन दे अंदर कोई पीछे ना रवे। अल्लाह सोनिया रोजाना सूरतुल मुल्क पढ़न दी तौफीक अता फरमा। रब दा कुरान कह रहा, वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरं वज़ाकिरा अद्दल्लाहु लहुम मग़फिरा व अजरन अज़ीमा। रमज़ान दा आखिरी खुतबा जुमा है। मैं पूरे साल दा नसाब देना चाहना, मैं पूरे साल दी तरबियत देनी चाहना, मैं पूरे साल दा नसाब तेरे सामने पेश करना चाहना। आओ लोगों मैं तीसरा अमल बयान करा, जरा बहार पैदा करो इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया। मैं मुस्लिम पाक अंदर पढ़िया है, नबी पाक फरमाते ने इन्ना लिल्लाहि तिस्अतु व तिस्उन अस्मा मन अहसाहा दखल अल जन्ना। नबी पाक फरमाते ने अल्लाह पाक दे 99 नाम ने। सारे बोलो किन्ने नाम ने, सारे बोलो किन्ने नाम ने, 99 नाम ने। ते मन अहसाहा दखल अल जन्ना, जेड़ा बंदा इन्हां नूं हिफज कर लैंदा है, जेड़ा बंदा इन्हां नूं याद कर लैंदा है, जेड़ा बंदा थोड़ा थोड़ा करके इन्हां नूं हिफज कर लैंदा है, इन्हां दे तर्जमे याद कर लैंदा है, इन्हां दे मुताबक अपना अकीदा बना लैंदा है, की कहिंदा है अल्लाह दे बारे तारुफ हासिल कर लैंदा है, मेरा रब रहमान है, मेरा रब रहीम है, मेरा रब सत्तार है, मेरा रब अयूब, मेरा रब सत्तारुल अयूब है, मेरा रब गफार ज़ुनूब है, मेरा रब गाफिर भी है, मेरा रब गफार भी है, मेरा रब गफूर भी है, मेरा रब वहाब भी है, मेरा रब मोती भी है। अल्लाह पाक दे प्यारे प्यारे नाम याद कर लेंदा है। 99 नाम थोड़े थोड़े करके, थोड़े थोड़े करके फैसला बदियो। कितना सोहना पैकेज नबी पाक ने बयान किया है, अल्लाह पाक दे 99 नाम याद कर लेंदा है, उन्हां दे तर्जमे याद कर लेंदा है, उन्हां दे बारे अपना अकीदा बना लेंदा। अकीदा बना तो मुराद की है, ए अल्लाह पाक दा तारुफ हासिल करदा है। वेखो ना, जिस कंपनी दे बारे सानू बहुता पता होए ना, बहुता तारुफ होए, उन जिस बंदे दे बारे बहुता तारुफ होए, ओदियां क्वालिटियां, ओदियां अच्छाइयां और ओदियां खूबियां दे बारे बहुता पता होए, साडे दिल दे अंदर ओदी मुहब्बत वध जांदी है। ए अल्लाह दे नाम अल्लाह दा तारुफ है, मेरा रब रहमान है, मेरा रब रहीम है, मेरा रब सत्तार है, मेरा रब गफार है, मेरा रब मेरा रब वहाब है। अल्लाह अकबर कबीरा। जो अल्लाह पाक दा तेनू तारुफ हो जाएगा, तेरे दिल दे अंदर अल्लाह पाक दियां मुहब्बतां वध जाणगियां। अल्लाह पाक दे बारे ओहो जिहा अकीदा बनाना है जो अल्लाह दे नामां दे अंदर है। अल्लाह अकबर कब, मेरा रब वेख रहा है, मेरा रब सुन रहा है, मेरे रब आलिमुल गैब है। अल्लाह पाक दे सामने सारियां चीज़ां वाजे ने। नबी पाक फरमाते ने जिहड़ा अल्लाह दे 99 नाम याद कर लैंदा है, और मेरे प्यारे भाइयो अपने बेटियां नू अल्लाह दे नाम याद कराओ, अपनिया बेटियां नू अल्लाह दे नाम याद कराओ, अपनी बेगम नू अल्लाह दे नाम याद करा, खुद भी अल्लाह दे नाम याद करा। तवज्जो मेरे वाल करियो, माशाल्लाह अज 26वीं रात है, कल 27वीं रात है, ताकरात आ रही ने माशाला, ताकरात कुछ लंघ गई ने, कुछ है ने, ताकरात अल्लाह पाक दे सामने हाथ चुक लेने ने। हाथ चुक के दुआवा करदिया करदिया, दुआ करदिया करदिया अल्लाह नू कहना, अल्लाह तू रहमान है मेरे ते रहम कर दे, अल्लाह तू रहीम है मेरे ते रहम कर दे, अल्लाह तू सत्तार है मेरे ऐबा ते परदा पा दे, अल्लाह तू वहाब है मैनू दुनिया आखरत दे सब खजाने दे दे, अल्लाह तू मोती
ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਰਿਜ਼ਕ ਬਰਕਤ ਵਾਲਾ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਰਾਜ਼ਕ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਰਜ਼ਾਕ ਵੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਰਿਜ਼ਕ ਦੀਆਂ ਕੁੰਜੀਆਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਨੇ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਵਾਲਾ ਹਲਾਲ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇ ਦੇ। ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਲੈਂਦਿਆਂ ਜਾਣਾ ਏ, ਅੱਲਾ ਕੋ ਸਵਾਲ ਕਰਦਿਆਂ ਜਾਣਾ ਏ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਮਾਂ ਦਾ ਮਾਣਾ ਤੈਨੂੰ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਮਾਂ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਤੈਨੂੰ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਮਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਕੀਦਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਦਖਲ ਅਲ ਜੰਨਾ। ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਇਹ ਟੁਕੜਾ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਾ ਖਦਸ਼ਾ ਨਾ ਹੋਏ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਹਨੂੰ ਜਨਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਕਾਮ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਆਓ ਲੋਗੋ, ਰਮਜ਼ਾਨੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਖਤਮ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਆਯਤੁਲ ਕੁਰਸੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਯਾਦ ਕਰੋ। ਇਹਨਾਂ ਤਾਕਰਾਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਸੂਰਤੁਲ ਮੁਲਕ ਯਾਦ ਕਰੋ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ 99 ਨਾਮ ਤੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫਰਦ ਨੂੰ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਫੈਸਲਾ ਬਾਦ ਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫਰਦ ਨੂੰ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਆਈਏ ਮੈਂ ਚੌਥੀ ਚੀਜ਼ ਬਿਆਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੇਰਾ ਬਹਾਰ ਪੈਦਾ ਕਰੋ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾਂ ਵਜ਼ਾਕਿਰਾਂ ਅਅੱਦੱਲਾਹੁ ਲਹੁਮ ਮਗਫਿਰਾ ਵਅਜਰਨ ਅਜ਼ੀਮਾ। ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮਰਦ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਲਹੁਮ ਮਗਫਿਰਾ, ਅੱਲਾਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦੇਗਾ, ਅੱਲਾਹ ਮਗਫਰਤ ਅਤਾ ਕਰੇਗਾ, ਵਅਜਰਨ ਅਜ਼ੀਮਾ ਵੱਡਾ ਹੀ ਅਜਰ ਅਤਾ ਕਰੇਗਾ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਓ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਹੀ ਅਜਰ ਅਤਾ ਕਰਾਂਗਾ। ਵੱਡਾ ਅਜਰ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਜਨਤਾ ਅਤਾ ਕਰਨਗੇ। ਦੁਆ ਕਰੋ, ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਇੱਧਰੋਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਹੋਣ, ਅੱਲਾਹ ਬਗੈਰ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਜਨਤਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਜਨਤੁਲ ਫਿਰਦੌਸ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਆਓ ਲੋਗੋ, ਮੈਂ ਚੌਥੀ ਚੀਜ਼ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੈਯਦੁਲ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਿਆਰੇ ਰਸੂਲ ਕੀ ਪਿਆਰੀ ਦੁਆਏ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਹਿਸਨੁਲ ਮੁਸਲਿਮ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਹਰ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮਕਸਦ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਯਾਦ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹ ਸੈਯਦੁਲ ਇਸਤਿਗਫਾਰ। ਸੈਯਦੁਲ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕਾ ਸਰਦਾਰ, ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਟਾਪ ਕਲਾਸ ਦਾ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ ਵਾਤੂਬੀ ਲਈ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ ਮਿਨ ਕੁੱਲੇ ਜ਼ੰਬਿਨ ਵਾਤੂਬੀ ਲਈ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ ਅਲਲਜ਼ੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾ ਹੁਵਲ ਹਯੁਲ ਕਯੂਮ ਵਾਤੂਬੀ ਲਈ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ। ਲੇਕਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਅਸਤਗਫਾਰ ਦਾ ਚੌਧਰੀ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਅਸਤਗਫਾਰ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਦੇ ਸੈਯਦ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈ, ਸੈਯਦ ਦਾ ਮਾਣਾ ਸਰਦਾਰ, ਯਾਨੀ ਇਸਤਿਗਫਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਰਦਾਰ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੈਯਦੁਲ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। ਅਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੁਬਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦਾ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦਾ, ਸਵੇਰੇ ਫਜਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਅਗਰ ਮਗਰਬ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਜਨਤਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਗਾ। ਸੁਬਹਾਨ, ਫਜਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਪੜ ਗਏ, ਸੈਯਦੁਲ ਇਸਤਿਗਫਾਰ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਅੰਤਾ ਰੱਬੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾ ਅੰਤਾ ਖਲਕਤਨੀ ਵਾ ਅਨਾ ਅਬਦੁਕਾ ਵਾ ਅਨਾ ਅਲਾ ਅਹਦਿਕਾ ਵਾ ਵਾਅਦਿਕਾ ਮਸਤਤਾਤੁ ਅਊਜ਼ੁ ਬਿਕਾ ਮਿਨ ਸ਼ਰਰਿ ਮਾ ਸਨਾਤੁ ਅਬੂ ਲਕਾ ਬਿਨਿਅਮਤਿਕਾ ਅਲੈਯਾ ਵਾ ਅਬੂ ਬਿਜ਼ੰਬਿ ਫਗਫਿਰ ਲੀ ਫਇਨਹੁ ਲਾ ਯਗਫਿਰੁ ਜ਼ੁਨੂਬਾ ਇਲਾ ਅੰਤਾ। ਐ ਸੈਯਦੁਲ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਲੈਣਾ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹਰ ਦੁਆ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਆਓ ਲੋਗੋ, ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਠਹਿਰ ਠਹਿਰ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਸਮਝ ਸਮਝ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫਜਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਅਗਰ ਇਸ਼ਾ ਤੱਕ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜਨਤਾ ਅਤਾ ਕਰੇਗਾ। ਜੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਸੁਬਹ ਤੱਕ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜਨਤਾ ਅਤਾ ਕਰੇਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਰਤੇ ਵੇ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਪਾਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸ਼ਰਤੇ ਵੇ ਕਿ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ,
शर्ते वे के जालम जाबर नहीं होना चाहिए, शर्ते वे के पांच टाइम दा नमाजी होना चाहिए है। ते इस्तिगफार सैयदुल इस्तिगफार पढ़ लेंदा है, अल्लाह पाक डायरेक्ट जनता अता कर देगा। लो दुआ करो, हाँ अल्लाह सवेरे भी ते शामी भी अल्लाह सैयदुल इस्तिगफार पढ़न दी तौफीक अता फरमा। अल्लाह सोने चलदियाँ फिरदियाँ भी यार मैं ना हदीस पढ़ता पिया, तो पढ़दियाँ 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 ना अल्लाह ने मेरे दिल च गल पाई, लो मैं तुहाडे नाल करना। वो जेड़ा बंदा एक दफा पढ़े उनू जन्नत मिलती है, ते जेड़ा बंदा चलदियां फिरदियां पढ़ता रहिंदा है, जेड़ा दुकान ते बैठियां पढ़ता रहिंदा है, और जेड़ा दफ्तर च बैठियां पढ़ता रहिंदा है। अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलकतनी। सैयदुल इस्तिगफार याद करो, अपने बेगम नू सैयदुल इस्तिगफार याद कराओ, अपनियां बेटियां नू याद कराओ, अपने बेटियां नू याद कराओ, खुद भी याद करो। सुबह भी पढ़ना है ते शाम भी पढ़ना है, चलदियां फिरदियां उठदियां बैठदियां भी पढ़ना। आओ मैं एक और अमल बयान करना चाहना जिंदी वजह तो रब जन्नत अता करदा है। जरा मुंह मीठा कर लिए, इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते ने जेड़ा बंदा सात दफ़ा सुबह पढ़ लेंदा है, ऐसे ही हदीस है, सात दफ़ा सुबह पढ़ लेंदा है ते सात दफ़ा शाम नू पढ़ लेंदा है। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, अल्लाह मैनू अग तो बचा लई, अल्लाह मैनू अग तो बचा लई, अल्लाह मैनू जहन्नम दी अग तो बचा लई, अल्लाह मैनू जहन्नम दी अग तो बचा ली। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार। नबी पाक फरमांदे ने सात दफा सुबह पढ़ लैंदा है, सात दफा शामी पढ़ लैंदा है। अल्लाह पाक ऐसे बंदे दी गर्दन नू जहन्नम तो आजाद कर देंदे ने, अल्लाह पाक उहदे वास्ते जनता दे ऐलान कर देंदे ने। आओ फैसला बादियो, किन्ने सोहणे नबी पाक ने जन्नत जान दे पैकेज बयान कीते ने। छोटियां छोटियां पढ़ाइयां ने, छोटे छोटे अज़कार ने, छोटियां छोटियां दुआवां ने, जिंदी वजह तो नबी पाक ने फरमाया अल्लाह जनता अता करेगा। अल्लाह अकबर कबीरा, और अल्लाह दे पाक पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद दुरूदे पाक दे अंदर ढिल ना करो, कोई मुंह खुश्क नहीं रहना चाहिए। ओ अल्लाह दे बंदे, दुरूद हर मर्ज की दवा है, दुरूद हर कर्ज की दवा है, दुरूद हर परेशानी का इलाज है, दुरूद हर दुख का इलाज है, दुरूद साढ़े माथे की झूमर है, दुरूद साढ़े गले की माला है। ओ अल्लाह की कसमें, दुरूद साड़ी मजलस की बहार है, और साढ़े लबां ते मिठास आ जाती, साडे लबां ते मिठास आ जांदी है जदों असीं नबी पाक अलैहिस्सलाम ते दुरूदे पाक पढ़ने आ। जरा मुंह मिठा करो, इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम। लो आखिरी हदीस बयान करिए ते गल खत्म करिए। अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जेड़ा बंदा पढ़दा है ला इलाहा इल्लल्लाह, सारे बोलो की पढ़दा है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ए नहीं ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। एदा तर्जमा जड़ा है ना बड़ा गहराई वाला है, सादा झटका तर्जमा करा, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह तेरे तो सिवा ते मेरा है ही कोई नहीं, मैनू भरा भी छड़ गए ते भैणा भी छड़ गईयां ते रिश्तेदार भी छड़ गए, अंग साग दोस्त बाप भी छड़ गए। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह तेरे तो सिवा मेरा है ही कोई नहीं। सारे मिलके बोलो, अल्लाह तेरे तो सिवा मेरा है ही कोई नहीं। अल्लाह अकबर कबीरा। ते नबी पाक फरमाते ने, मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, और जेड़ा ला इला इल्लल्लाह पढ़दा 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 अल्लाह नू प्यारा हो गया, अल्लाह पाक उन्हों कल कियामत वाले दिन जन्नत अता कर देगा। सुभान, दुआ करो हाँ अल्लाह आखिरी साह वेले जुबान तो ला इलाहा इल्लल्लाह कटा देवी। और कई गालां कटदे मर गए, और कई शराबां पींदे मर गए, कई चुगलियां करदे ठठे करदे मजाक उड़ांदे जुगतां मारदे मर गए, और कई रब दे वली ऐसे भी ने, इधरों जान निकल रही है
उधरों जुबान ते आयतुल कुर्सी जारी हो गई है, इधरों जान निकल रही है, उधरों सूरतुल फातिहा जारी हो गई है, इधरों जान निकल रही है, उधरों जुबान तो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह दिया सदावा आ रही ने। दुआ करो अल्लाह मरदिया वेले कलमा नसीब फरमा। रब दा कुरान कह रहे हैं मना मिला सालिहम मिन ज़करिन औ उनसा व हुआ मुमिन। आओ लोगो आखिरी पढ़ाई दसीए ते गल खत्म करिए। नबी पाक फरमाते ने जड़ा बंदा पढ़ता है ना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, की पढ़ता है? लो एनी ताकत वाला माशाला वजीफा है, एनी पावर ये अंदर। नबी इस्लाम ने फरमाया जन्नत का एक दरवाजा है जिदा नाम ही ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला है। सुभान अल्लाह, जेड़ा बंदा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़ता है ते समझ के पढ़ता है, तर्जमा की है, नेकी दी ताकत भी रब ने देनी है, गुनाह तो बचन की हिम्मत भी रब ने दे। अच्छा कई बंदे ना नेकी करके बड़े चौड़े होंगे, मैं आ करता मैं आ करता मैं आ करता, तो गुनाह तो बच के भी बड़े चौड़े होंगे कि मैं इस गुनाह तो बच गया तो मैं इस फलाना फस गया तो मैं बच गया। और नहीं मेरे प्यारे भाईओ, मिलके बोलो नेकी की ताकत कौन देंदा है, बुराई तो कौन बचाउंदा है, अल्लाह। ते असी अल्लाह पाक नू की कहने आ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, नेकी दी ताकत भी रब ने देनी है, बुराई तो बचन दी हिम्मत भी अल्लाह पाक ने देनी है, ए ताकतां ते हिम्मतां मेरे अल्लाह पाक दे कोल ने। ते नबी पाक फरमांदे ने कंज़ुम मिन कुनूज़िल जन्ना, ए जन्नत दे खजानियां चो एक खजाना है। सुभान अल्लाह, हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला ना, ए जन्नत दे खजानियां चो एक खजाना है। एक और हदीस है नबी इस्लाम ने फरमाया कंज़ु मिन कुनूज़िल अर्श, अल्लाह दे अर्श दे थले खजाने लटक रहे ने, उन्हां खजानियां विचों एक खजाना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। क्यों जी इंशाल्लाह सारे साथी इंशाल्लाह पढ़ांगे इंशाल्लाह। अल्लाह सोहणिया मरण तो पहलों पहलों ऐ सारे वजीफे रज रज के पढ़न की तौफीक अता फरमा। आजा मकान आइंदी वल्लाहु अलम बिस्सवाब, वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।